मित्रों, आज के इस वीडियो में एक बहुत ही अच्छी और उपयोगी जानकारी मैं लेकर आया हूं। दोस्तों, कई बार हमें पीने के पानी को ठंडा ना होने पर गर्म पीना हमारी मजबूरी हो जाती है। खासकर गर्मियों के दिनों में जब हम यात्रा या प्रवास पर होते हैं या बगीचे में घूमने फिरने जाते हैं या बस या ट्रेन में लंबा सफ़र कर रहे होते हैं या हम अपनी दुकान या कार्यालय में होते हैं। ऐसी परिस्थिति में हमें सामान्य तापमान से गर्म पानी मजबूरी में पीना पड़ सकता है, जो कि हमारे शरीर के लिए गर्मियों में तो खासकर बहुत ही हानिकारक होता है। ऐसी परिस्थिति में हम उपलब्ध पानी को किस प्रकार से ठंडा करें, वह इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। गर्मियों में हमारे शरीर का तापमान वैसे ही ठंडा होने के लिए संघर्ष कर रहा होता है, और यदि हम सामान्य तापमान से गर्म पानी गर्मियों में पिएंगे तो हमारे शरीर को कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है, जैसे कि चक्कर आना, उल्टी या दस्त हो जाना इत्यादि। तो ऐसे में बहुत ही कुदरती और प्रचलित तरीके से उपलब्ध पानी को हम ठंडा कर सकते हैं। अब तरीके पर आते हैं। आपके पास जो भी पानी उपलब्ध है उसे एक सादी बोतल में भर लें। अब आपके पास जो भी कपड़ा उपलब्ध है, जैसे कि रुमाल, अगर थोड़ा मोटा कपड़ा होगा तो ज़्यादा अच्छा है, जैसे कि तौलिया या किसी चादर का टुकड़ा, उसे बोतल के चारों तरफ लपेट लें। और कपड़े को यदि डोरी उपलब्ध है तो डोरी से या किसी रुमाल से या रबर बैंड से आप उसे बांध सकते हैं, ताकि यह बोतल से अच्छी तरह से लिपटा रहे और निकलकर गिर ना जाए। अब हम लपेटे गए कपड़े को पानी से अच्छी तरह से भिगो देंगे। भिगोने के लिए पानी हम बोतल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या कोई भी अतिरिक्त पानी जो उपलब्ध हो उसका उपयोग कर सकते हैं। अब इस अच्छी तरह से लपेटे हुए बोतल को कम से कम 10 से 15 मिनट तक खुली हवा में छोड़ देंगे। यदि हम बस या ट्रेन में बैठे हुए हैं तो खिड़की के पास रख दें, या किसी खुली जगह पर हैं तो छाया में या तो धूप में भी रखेंगे तो भी चलेगा, हवा उसमें लगती रहनी चाहिए। अब जैसे जैसे कपड़ा सूखता जाएगा वैसे वैसे हमारी बोतल का पानी ठंडा होता जाएगा। ऐसा वाष्पीकरण के कारण होता रहेगा और जल्द ही 10 से 15 मिनट में हमें ठंडा पानी मिल जाएगा, जो कि पहले से लगभग 5 डिग्री जितना ठंडा हो गया होता है। यह मटके के शीतल जल के समान आपको राहत देगा। कभी कभी ज़्यादा पवन में तो यह उससे भी ज़्यादा ठंडा हो जाता है। इस बात का ध्यान रखें कि कपड़े का पानी स्वाभाविक रूप से वातावरण की हवा में सूखता रहे, उसे बार बार गीला ना करें, अन्यथा वाष्पीकरण की प्रक्रिया धीमी हो जाएगी और पानी अच्छी तरह से ठंडा नहीं होगा। अब इस पानी को आप पी सकते हैं। पुनः इस्तेमाल करना हो तो कपड़े को पुनः थोड़ा सा गीला करके ठंडा कर सकते हैं, और जब ज़रूरत हो तब पानी का इस्तेमाल करते रहें। दोस्तों, यह तरीका उन लोगों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है जिन्हें फ्रिज का पानी नुकसान करता है या उन्हें फ्रिज का पानी पीने की मनाही है। इसके अलावा यह तरीका बिना ऊर्जा की खपत के हमें ठंडा पानी उपलब्ध कराता है, तो यह ऊर्जा की बचत के लिए भी बहुत ही लाभदायक तरीका है। तो दोस्तों, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि अन्य लोगों को भी इसकी जानकारी मिल सके और ऊर्जा की बचत में भी हम योगदान कर सकें और कुदरती रूप से ठंडा पानी हम बिना किसी हानि के उपयोग में ले सकें। आपको इस चैनल में बताए गए वीडियोस कैसे लग रहे हैं मित्रों, यह हमें कमेंट में अवश्य लिखें, और हमारे चैनल न्यू आइडियाज़ एंड क्रिएशन को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। धन्यवाद मित्रों। स्वस्थ रहें, सक्षम रहें।